हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि एलोपैथिक कफ सिरप को कैसे लिया जाए और जिसको पीने से आपको 100% रिज़ल्ट मिलेगा। आमतौर पर लोग दवाई को सही तरीके से नहीं लेते, जिससे पूरा रिज़ल्ट नहीं मिल पाता और खांसी की बीमारी लंबे समय तक ठीक ही नहीं होती। आमतौर पर डॉक्टर्स एंड फार्मासिस्ट रिकमेंड ही नहीं करते कि दवाई पीने का सही तरीका क्या है। दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे कि कफ सिरप को पीने का सही तरीका क्या है, जिससे आपको कम समय में बेटर रिज़ल्ट मिलेगा। सपोज़ डॉक्टर ने आपको 1 चम्मच दवाई लेने के लिए बोला है। सही तरीका न पता होने के कारण हम 1 चम्मच दवाई के साथ आधा गिलास पानी पी लेते हैं, जिससे दवाई पेट में चली जाती है। दवाई का असर गले में न रहकर पेट में चला जाता है और रिज़ल्ट ही नहीं मिलता। दोस्तों, छोटे बच्चों को कफ सिरप इस तरीके से पिलाएं। 1 चम्मच दवाई के साथ 2 चम्मच गुनगुना पानी लें। दवाई लेने के 10-15 मिनट तक कुछ भी न खाएं पिएं। 15 वर्ष से अधिक उम्र के लोग कफ सिरप को इस तरीके से लें। 2 चम्मच दवाई के साथ 2 चम्मच गर्म पानी लें। दवाई लेने के 15 मिनट तक कुछ भी न खाएं पिएं। ध्यान रखें कि छोटे बच्चे गुनगुना पानी इस्तेमाल करें और बड़े गर्म पानी का इस्तेमाल करें। For any other health problem, contact with us on WhatsApp. For more videos related to health, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को भी दबाएं और लाइक एंड शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।